हेलो दोस्तों, जिसका इंतज़ार था वो घड़ी आ गई है। रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम डेट आ गया है। अभी अभी जस्ट एग्ज़ाम डेट आया है जो कि 17 नवंबर से लास्ट दिसंबर तक चलने वाला है। अनएक्सपेक्टेड था एकदम, किसी को नहीं पता था कि एग्ज़ाम डेट अभी आएगा, क्योंकि ग्रुप डी का केस जो है कोर्ट के अंदर चल रहा था और अचानक से अभी जो है रेलवे ग्रुप डी का डेट आ गया है। तो आप सभी लोग लग जाइए पढ़ाई में, क्योंकि मात्र आपके पास 2 महीने ही है। 17 नवंबर से एग्ज़ाम चालू है और लास्ट दिसंबर तक चलने वाला है।